ये है स्टील ट्रैक 15। ये स्टील ट्रैक ने छोटा ट्रैक्टर निकाला है, स्टील ट्रैक 15, जो कि 1 सिलेंडर में है। बढ़िया ट्रैक्टर है। इस युवराज 215 का ही भैया है। जो काम युवराज करता है वही बिल्कुल सेम, बल्कि यो थोड़ा सा उससे ताकत में ज़्यादा है। स्पीड भी युवराज की बराबर ही है। ये इसका लेजर रखा है। इसमें उसी हिसाब से छेद भी खुले हैं, इतनी दूरी के हिसाब से ये हो सकते हैं। स्टील ट्रैक।